एक सुंदर हरा भरा जंगल था। ऊंचे ऊंचे पेड़ों के बीच छनकर आती हुई सुबह सूरज की किरणें, मन को खुश करने वाली पंछियों की चहचहाती हुई मधुर आवाज। बहुत सुंदर भरा जंगल का ये अद्भुत नज़ारा, जहाँ सभी जानवर अपनी रोजाना जीवन का आनंद ले रहे हैं और मन को लुभा देने वाला सुंदर नज़ारा, जिसे देखकर ऐसा लगे जैसे अपनी जिंदगी इसी के लिए तरस रही थी। हर तरफ कुदरत से जुड़े हुए सभी वातावरण और खूबसूरत नज़ारे, साफ हीरे के जैसा बहता पानी, जहाँ कुदरत की गर्भ से निकलती ठंडक पूरे तन और मन को ताजगी से भर दे। और फिर अचानक एक अनचाही आवाज़,